भाई पिछले एक माह के अंदर केदारनाथ धाम में तीसरा हेलीकॉप्टर क्रैश हो चुका है और जो पिछला हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ उसमें लगभग 7 लोगों की जान जा चुकी है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, ये हेलीकॉप्टर इतना ज्यादा क्रैश क्यों हो रहे हैं? इसका कारण है बढ़ती हुई भीड़, क्योंकि अब केदारनाथ धाम धार्मिक स्थल कम और टूरिस्ट स्थल सबसे ज्यादा है। जो हेलीकॉप्टर एक दिन के अंदर दो राउंड लगाते थे, अब वो 10 राउंड लगा रहे हैं। इसकी वजह से जो पायलट है वो भी टेंशन में है और हेलीकॉप्टर का मेंटेनेंस भी टाइम से नहीं हो रहा है। अगर आप केदारनाथ धाम जाओ और अगर वहां पर आप सामने खड़े होकर फोटो ना खिंचाओ, रील्स नहीं बनाओ, तो आपकी यात्रा को आप असफल मानते हो। एक भाई साहब है जो आप देख सकते हो कि मंदिर के पीछे खड़े होकर डांस कर रहे हैं, मतलब उसको पूरी तरीके से टूरिस्ट बना लिया है और इसका फायदा कंपनियां उठा रही है। इसलिए कंपनियां वहां तक लोगों को पहुंचाने के लिए अपने प्लान लेकर आ रही है, लोगों को पहुंचाने के लिए सुविधाएं लेकर आ रही है और यही कारण है कि वहां पर अब बहुत ही ज्यादा भीड़ बढ़ती जा रही है। तो भगवान न करे कभी वहां पर भगदड़ मचे और कोई अनहोनी हो तो फिर आप सरकार पर सवाल खड़ा करोगे। भाई साहब धार्मिक स्थल को धार्मिक स्थल ही रहने दो, उसको टूरिस्ट स्थल मत बनाओ। जय केदार।